सोचो दुनिया में कितने सारे बर्ड्स के स्पीशीज़ हैं और हमने तो सारे देखे भी नहीं हैं, और जो हम बचपन में देखते थे अब तो वो भी देखने को नहीं मिलती हैं। खैर, हमें खूब सारे ट्री लगाने हैं तो सारी बर्ड्स अपने आप वापस आ जाएंगी। तो मैंने भी अपनी बालकनी में कुछ ट्रीज़ लगा रखे हैं, तो उन्हीं में हैंग करने के लिए मैं बना रही हूँ ये कलरफुल बर्ड। अगर ये रियल में होती तो कितना अच्छा लगता ना। वैसे ये सेम बर्ड्स मैंने पहले भी बनाई है फेल्ट शीट की, लेकिन आज मैं इनको बनाऊंगी फोम शीट से। तो इसको शेप में कट करके एक्रिलिक से पेंट करके थ्रेड लगा दिया है ताकि मैं अपनी ट्री में इसको हैंग कर सकूं। और मेरे पास क्रिसमस टाइम के ये 2 बेल्स रखे हुए थे तो इनको भी मैंने इसमें लगा दिया। जब खूब सारी हवा चलती है तो ये आपस में टकरा के अच्छा साउंड करती है। कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना।